Hello and welcome to Jaspur's most visited place, Mayali. Water is very clean here. Of course, you cannot drink it. Some bird poop. It is beautiful. यहाँ ऊपर एक पहाड़ है, मयाली आ रहे हैं तो व्यू का मज़ा नीचे से नहीं बल्कि ऊपर से नहीं, क्योंकि व्यू ऊपर से काफ़ी अच्छा आता है। और अगर सुबह आ रहे हैं तो फिर आप सनराइज़ का भी मज़ा ले सकते हैं। ये देखिए सनराइज होते हुए काफी अच्छा लग रहा है। इधर है चट्टान, इधर है सनराइज।
पीकर नाव में ना बैठें, दुर्घटना होने पर स्वयं की जिम्मेदारी होगी।